दिन तक रोशनी होती है और 300 दिन तक अंधेरा। सेंटोरिनी यूनान का वो जजीरा है जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं। नीले समंदर, सफ़ेद घर और नीले गुंबद और समंदर के किनारे डूबते सूरज का मंजर, ऐसा मंजर जो किसी भी सियाह को अपना गर्विदा बना ले। शाम के वक्त जब सुनहरे सूरज की रोशनी गहरे नीले समंदर पर बिखरती है तो पूरा जजीरा जैसे सुनहरी रंग में नहा जाता है। यहाँ का नज़ारा मोहब्बत, हुस्न और दिलकशी का ऐसा मिलाप है जो किसी भी इंसान को लम्हा भर के लिए हर फिक्र से आज़ाद कर देता है। यूनान में लाखों करोड़ों सियाह सिर्फ सूरज का मंजर, गुरूब होने का नज़ारा